ऐ अल्लाह, मैं तेरा शुक्र कैसे अदा करूं? तू मुझ पर नेमत करता है, मैं उसका शुक्र अदा करता हूं तो एक नेमत और फरमा देता है। मैं उसका शुक्र अदा करता हूं तो और नेमत अदा कर देता है। मालिक तेरी नेमत पर नेमत, फजल पर फजल, अता पर अता, करम पर करम होता जाता है। तो मैं तो ढूंढता रहता हूं किस नेमत का शुक्र अदा करूं। हजरत दाऊद ने जब ये बात की तो रब करीम ने फरमाया, दाऊद अब तुम अपने रब को पहचान गए, अब तुमने अपने मालिक का शुक्र अदा किया है।